सुंदर वन जंगल में काले बादल छाए हुए थे। हवा तेज थी और हर पेड़ की डालियां कांप रही थीं। रानो चिड़िया अपने छोटे से टूटे घोंसले में बैठी थी। उसके साथ दो नन्हे बच्चे गुड़िया चिड़िया और कुकू चिड़ा थे। हे भगवान, ये बारिश तो थमने का नाम ही नहीं ले रही। हमारा ये टूटा फूटा घोंसला कब तक हमें बचाएगा? अम्मा, ये पानी क्यों टपक रहा है? मेरी पंखी तो भीग गई। अम्मा, मुझे ठंड लग रही है। तेज हवा का झोंका आया और अचानक टहनी से बना घोंसला टूटकर बिखर गया। तीनों भीगे पंखों के साथ जमीन पर आ गिरे। अरे, मेरा घर सब बिखर गया। बच्चों को अब कहाँ ले जाऊं? अम्मा, हमें डर लग रहा है। क्या हम अब बिना घर के रहेंगे? पास ही पेड़ पर बैठे कालू कौवा और गोरी कौवी ये सब देख रहे थे। देखो तो सही, गरीब रानो का घर भी पानी में बह गया। बेचारी अपने बच्चों को बारिश से भी नहीं बचा सकती। क्यों मेरा मजाक उड़ाते हो? मैं भी तो माँ हूँ, अपने बच्चों को बचाने की कोशिश कर रही हूँ। बारिश थमी नहीं। तीनों भीगते हुए एक झाड़ी के नीचे छुप गए। तभी घने अंधेरे से दो चमकती हुई आंखें उन्हें घूरने लगीं। अम्मा, वो देखो, चमक रही हैं दो आंखें। अम्मा, कोई हमें देख रहा है। वो कोई और नहीं बल्कि जंगल की खूंखार बिल्ली थी। उसके मुंह से लार टपक रही थी। वाह, कितने रसदार छोटे छोटे पंछी। आज तो मजेदार दावत मिलेगी। मेरे बच्चों की तरफ देखना भी मत, पीछे हट जा। तू मुझे रोक पाएगी? तू खुद तो एक नन्ही चिड़िया है। मैं तो एक ही झपट्टे में तुम्हें खत्म कर दूंगी। इतना कहकर बिल्ली छलांग लगाती है। रानो तेजी से बच्चों को अपने पंखों में समेटती है और पंख फड़फड़ाकर झाड़ियों के भीतर घुस जाती है। अम्मा, वो पीछे आ रही है। हमें बचा लो अम्मा। बिल्ली पंजे मारते हुए झाड़ी के पास तक पहुंचती है, लेकिन घने कांटों में उलझ जाती है। भाग जा, मगर याद रखना, अगली बार नहीं बचोगी। बिल्ली गुस्से में दांत पीसकर चली जाती है। रानो ने ऊपर आसमान की ओर देखा। बारिश अब भी टपक रही थी। हे प्रभु, मैं गरीब हूँ मगर माँ हूँ। मुझे भूख प्यास सहनी है तो सह लूँ, पर मेरे बच्चों को सुरक्षित घर और खाना दे दो। उन्हें ऐसे खतरों से बचा लो। अचानक पास की मिट्टी में एक चमकती हुई हरी मिर्च दिखाई दी। अम्मा, देखो, ये कैसी मिर्ची है? ये तो जादू जैसी लग रही है। सचमुच, ये कोई साधारण मिर्च नहीं। शायद भगवान ने हमारी सुन ली। रानो चिड़िया ने उस चमकती हरी मिर्च को सावधानी से तोड़ा। उसके हाथ कांप रहे थे, मानो उसमें कोई रहस्य छिपा हो। और कुछ देर बाद बारिश भी रुक जाती है। बेटा, ये मिर्च भगवान का दिया हुआ तोहफा है। हमें इसे संभालकर बोना होगा। शायद यही हमारी नई उम्मीद है। अम्मा, इसे बोएंगे तो क्या सच में घर उगाएगा? पता नहीं बेटी, पर कोशिश किए बिना कुछ नहीं मिलता। मिर्च की खेती कर हमें इसे मंडी में ले जाकर बेचना होगा। रानो अपने बच्चों को साथ लेकर नदी किनारे पहुंची। मिट्टी नमी से भीगी हुई थी। उसने अपने छोटे पंजों और चोंच से गड्ढा खोदा और उस जादुई हरी मिर्च को सावधानी से उसमें बो दिया। अम्मा, मैंने ऊपर से थोड़ी मिट्टी डाल दी है। मैं पानी छिड़क दूं क्या? हाँ बेटी, पर धीरे से। ये कोई साधारण मिर्च नहीं है बच्चों, इसमें जरूर कोई चमत्कार है। रात बीत गई। नदी किनारे हल्की ठंडी हवा चल रही थी। आसमान साफ था और चांद की चांदनी खेत पर पड़ रही थी। सुबह होते ही रानो चिड़िया अपने बच्चों गुड़िया और कुकू के साथ उस जगह पहुंची जहां उन्होंने हरी मिर्च बोई थी। अम्मा, पेड़ निकल आया, और कितना बड़ा भी, और इतने सारे भी। सच कहा बेटा, ये कोई सामान्य पौधा नहीं, ये तो भगवान का वरदान है। रानो चिड़िया ने मिर्चें तोड़ी और एक लकड़ी की गाड़ी में भरी और उसे बेचने निकल पड़ी। जंगल के रास्ते में उसे एक घायल परी मिलती है। कोई है?
मदद करो। रानो ने गाड़ी रोक दी और डरते डरते झाड़ी के पास गई। वहाँ एक चमकदार परी जमीन पर गिरी पड़ी थी। हाय राम, ये कौन? इतना चमकदार शरीर और ये पंख! ओह, ये तो परी है। बहन प्लीज मेरी मदद करो, मैं बहुत घायल हूँ, उड़ नहीं पा रही। रानो का दिल पसीज गया। उसने अपनी भारी गाड़ी की तरफ देखा, फिर परी की तरफ। हे भगवान, अब मैं क्या करूं? ये जादुई मिर्चें हैं। अगर मैं इन्हें पीसकर जख्मों पर लगा दूं तो? हाँ, यही करना सही रहेगा। बहन, अगर तुमने मेरी मदद की तो मैं कभी भी तुम्हारा एहसान नहीं भूलूंगी। रानो ने कुछ जादुई मिर्चें ली, उसे जख्मों पर लगा दिया। मत घबराओ बहना, जब तक मैं जिंदा हूँ तुम्हें कुछ नहीं होगा। धीरे धीरे परी का दर्द कम होने लगा। उसकी सांसें सामान्य हो गईं और उसकी आंखों में चमक लौट आई। तुमने मेरी जान बचाई है और इसका बदला मैं जरूर चुकाऊंगी। अरे ये कहाँ चली गई? मैंने तो मदद की थी, इतनी जल्दी कैसे गायब हो गई? काश कुछ कहे बिना ना जाती। रानो का दिल टूट गया। वो अपने आंसुओं को रोक ना पाई और भारी मन से अपनी गाड़ी को धक्का देने लगी। थकी हारी निराश रानो वापस अपने खेत की ओर लौट आई। हे भगवान, मैंने अपनी मेहनत की मिर्चें किसी की जान बचाने में लगा दी। सोचा था कि इन्हें बेचकर अपने बच्चों का पेट भरूंगी, मगर अब घर भी नहीं, खाना भी नहीं। अचानक खेत में एक अजीब सी रोशनी फैलने लगी। खेत के बीचों बीच परी फिर से प्रकट हो गई। अरे तुम तो जंगल में गायब हो गई थी। मैंने सोचा था तुम हमेशा के लिए चली गई। नहीं बहन, मैं कहीं नहीं गई थी। तुम्हारा दिल परखना जरूरी था। तुमने बिना लालच के मेरी मदद की, इसलिए अब तुम्हें तुम्हारे त्याग का फल मिलेगा। परी ने अपने हाथ में चमकती हुई छड़ी उठाई और जमीन की ओर इशारा किया। कुछ ही पलों में वहाँ एक 3 मंजिला हरा भरा घर खड़ा हो गया। हे परी बहन, ये सब तुम्हारी वजह से हुआ। मैं तुम्हारा ये उपकार कभी नहीं भूलूंगी। रानो, ये घर सिर्फ तुम्हारे लिए नहीं, तुम्हारे बच्चों और तुम्हारे नेक दिल के लिए है। याद रखना, सच्चा जादू हमेशा भलाई और त्याग में होता है। इतना कहकर परी रोशनी में बदल गई और आकाश में विलीन हो गई। रानो और उसके बच्चे अपने नए 3 मंजिला घर में खुशी खुशी रहने लगे। मम्मा, हमारी सब्जियां कितनी अच्छी हो गई हैं। मम्मा, क्या अब हम इन्हें बाजार में बेच सकते हैं? हाँ गुड़िया बेटी, हमारी सब्जियां अब बिल्कुल तैयार हैं। हम कल ही इन्हें बाजार लेकर जाएंगे। रानो चिड़िया और गुड़िया कुछ सब्जियां तोड़कर अपने घर ले जाती हैं। कालू जी, वो देखो, रानो चिड़िया की सब्जियां पक गई हैं। हाँ, सब्जियां तो बिल्कुल तैयार लग रही हैं। कालू जी, चिड़िया तो गई अपने घर। चलो हम चिड़िया की सब्जियां खाकर आते हैं। कालू और गोरी रानो चिड़िया के सब्जियों के खेत में चले जाते हैं और सब्जियां तोड़ तोड़ कर खाने लगते हैं। तोता भी दूर पेड़ पर बैठा अमरूद खा रहा था। उसकी नज़र कौवों पर। दोस्तों, ये रहे हमारी आज की वीडियो के प्यारे सब्सक्राइबर्स के नाम। अनुष्का, मुस्कान शेख, दिशा और जो नहीं चुने गए, चिंता मत करो, अगली बार तुम भी बन सकते हो जंगल के सुपरस्टार। दोस्तों, अगर आप भी चाहते हैं मैं आपका नाम अपनी कहानी में लूं, तो देर किस बात की, जल्दी से पर पड़ती है। ये कौवे, ये दुष्ट कौवे कैसे रानो चिड़िया की सब्जियां बर्बाद कर रहे हैं। मैं अभी जाकर रानो चिड़िया को बता कर आता हूँ। तोता जल्दी से उड़ता है और अपने घर जाता है। हरियाली, क्या रानो चिड़िया यहाँ आई थी? हाँ, आई तो थी, मगर अब चली गई। कह रही थी कौवों के घर भी गाजरें देने जाना है। कैसी बेवकूफ है ये रानो चिड़िया, अपने दुश्मनों को भी अपना दोस्त समझती है। मैं अभी आता हूँ। तोता जल्दी से उड़ता है और रानो चिड़िया के घर जाता है, मगर रानो चिड़िया तो घर पर थी ही नहीं। गुड़िया, गुड़िया बेटी, तुम्हारी मम्मा कहाँ है? अंकल, मम्मा तो आपके घर ही गई है गाजर की सब्जी देने। रानो चिड़िया कौवों के दरवाजे पर दस्तक दे रही थी कि तोता वहां आ जाता है। कोई फायदा नहीं तुम्हारी दस्तक का, क्योंकि कौवे घर पर नहीं है। मगर आपको कैसे मालूम?
क्योंकि मैं कौओं को अभी अभी तुम्हारे सब्जियों के खेत में देख कर आ रहा हूँ। जल्दी चलो, वो सारी सब्जियाँ बर्बाद कर रहे हैं। ये आप क्या कह रहे हो तोते भैया? जल्दी चलो। रानो चिड़िया और तोता तुरंत वहाँ से उड़ते हैं और जल्दी से उड़ते हुए खेत में पहुँच जाते हैं। गोरी कालू, कुछ शर्म करो, ये मेरी दिन रात की मेहनत है जिसे तुम दोनों इस तरह बर्बाद कर रही हो। रानो बहन, ये सारी सब्जियां हमने नहीं तोड़ी, ये तो पहले ही कोई तोड़कर फेंक गया था। निकल जाओ मेरे खेत से। दुष्ट कौवा, आइंदा फिर कभी मेरे खेत की तरफ मत आना। गोरी और कालू वहाँ से चले जाते हैं। वह थोड़ी दूर जाकर एक पेड़ पर बैठ जाते हैं। कालू जी, हमारी इतनी बेइज्जती तो कभी नहीं हुई जितनी रानो चिड़िया ने की है आज। मैं छोड़ूंगी नहीं इस छोटी चिड़िया को, मैं बदला लेकर ही रहूंगी इस चिड़िया से। गोरी नाम है मेरा, गोरी। मगर रानो चिड़िया तो अपने घर चली गई थी, वो यहाँ क्यों आई? तुमने देखा नहीं, वो मोटी चोंच वाला तोता भी उसके साथ ही था, उसी ने बताया होगा। मैं छोड़ूंगा नहीं, उस तोते के बच्चे को मैं छोड़ूंगा नहीं। रानो चिड़िया अपने घर चली जाती है। मम्मा, तोता अंकल आए थे, आपका पूछ रहे थे, काफी जल्दी में थे वो, सब ठीक तो है ना? हाँ, वो गोरी और कालू। रानो चिड़िया सारी बात गुड़िया को बताती है। मम्मा, वो दुष्ट कव्वे रात होते ही फिर से सब्जियां खाने आ जाएंगे। उसका इंतजाम मैंने कर लिया है, आप चिंता मत करो। रानो चिड़िया और गुड़िया खाना खाती हैं। कालू जी, रात होने ही वाली है, उस रानो की सब्जियां तो मैं छोड़ूंगी नहीं। अब हम उसकी सब्जियां नहीं चुरा सकते। क्या क्या मतलब? उसने अपने खेत में घंटियां लगा दी हैं, अगर हम गए तो वो बजने लगेंगी। कालू जी, आइडिया, अगर सब्जियां हमारी ना हुई तो उस रानो चिड़िया की भी कभी नहीं होंगी। गोरी कालू के कान में कुछ बताती है। हाँ, अब यही सजा होगी उस रानो की बच्ची की। रात हो जाती है। कौवा और कव्वे जहरीला पाउडर लेकर चिड़िया के खेत के ऊपर उड़ने लगते हैं और वो जहरीला पाउडर दूर से ही रानो चिड़िया की सब्जियों पर डाल देते हैं। अब आएगा मजा। गोरी और कालू जल्दी से उड़ने लगते हैं कि तभी गोरी कव्वे का पंख झाड़ियों में ही फंस जाता है। कालू जी, मुझे जल्दी से निकालो, ये ना हो कि कोई हमें यहाँ देख ले, जल्दी करो। निकाल तो रहा हूँ, क्या करूँ अब? कालू कौवा जैसे तैसे गोरी को वहाँ से निकालता है। चलो, अब जल्दी उड़ो। गोरी और कालू तुरंत वहाँ से भाग जाते हैं। सुबह हो जाती है। गुड़िया आज बहुत खुश थी क्योंकि वो आज पहली बार अपनी मम्मा के साथ बाजार जाने वाली थी। मम्मा चले? गुड़िया बेटी, तुम जाकर सब्जियां तोड़ो, मैं कबूतर चाचा से उनकी बैलगाड़ी लेकर आती हूँ। ठीक है मम्मा। गुड़िया जाती है और सब्जियों के खेत में जाकर सब्जियां तोड़ तोड़ कर टोकरियां भरने लगती है। रानो चिड़िया कबूतर चाचा के दरवाजे पर दस्तक देती है। रानो चिड़िया, कैसे आना हुआ? मुझे एक दिन के लिए आपकी बैलगाड़ी चाहिए, क्या मैं ले जाऊं? हाँ, ले जाओ। रानो चिड़िया वो बैलगाड़ी लेकर खेत में जाती है और दोनों माँ बेटी मिलकर सब्जियां तोड़ तोड़ कर बैलगाड़ी पर रखती हैं। माँ, अब चलें? हाँ, चलो बेटी। रानो चिड़िया और गुड़िया सब्जियों से भरी हुई बैलगाड़ी लेकर खुशी खुशी मंडी जाती हैं। चिड़िया, तुम्हारी सब्जियां बहुत अच्छी हैं। मैं इन सब्जियों का तुम्हें 10,000 दूंगा। 10,000? इतने सारे पैसे? रानो बाजार से लौटकर थकी हुई घर पर बैठी थी। तभी गुड़िया मासूमियत से टोकरी में से एक हरी सब्जी उठाकर खाने लगी। मम्मा, हमारी सब्जियां तो बहुत मजेदार हैं। मैं भी खा लेती हूँ। गुड़िया सब्जी खाती है। कुछ देर बाद उसका चेहरा उतरने लगता है। मम्मा, मुझे चक्कर आ रहे हैं, बहुत अजीब लग रहा है। गुड़िया, अरे ये तेरा रंग पीला क्यों पड़ रहा है? या अल्लाह, क्या हो गया मेरी बच्ची को? रानो गुड़िया को बैलगाड़ी में लिटाकर जंगल में मदद ढूंढने निकल पड़ी। उसकी आंखों से आंसू बह रहे थे। कोई मदद करो,
मेरी बच्ची को बचा लो। किसी को दवा पता हो तो बताओ। पक्षी और जानवर उसे देखते हैं लेकिन कोई मदद नहीं करता। देखा गोरी, हमारी चाल कितनी कामयाब रही। रानो की बच्ची अब मौत के मुंह में जाएगी। हाँ कालू, अब सबको लगेगा कि रानो गंदी और जहरीली सब्जियां बेचती है। उसकी इज्जत भी जाएगी और घर भी बर्बाद होगा। दोनों जोर जोर से हंसते हैं। वही जंगल के एक हिस्से से बूढ़ा हकीम कछुआ पानी के पास बैठा जड़ी बूटियां चुन रहा था। लंबी दौड़ के बाद रानो एक बुजुर्ग हकीम कछुए के पास पहुंची, जो जंगल का जाना माना वैद्य था। हकीम साहब, मेरी गुड़िया मर जाएगी। उस पर जहर का असर हो रहा है, आप ही कुछ कीजिए। घबराओ मत बेटी, जंगल में हर जहर का इलाज मौजूद है। जल्दी से उसे जमीन पर लेटाओ। वो अपनी पोटली से कुछ पत्ते निकालकर गुड़िया को काढ़ा पिलाता है। कुछ ही देर में गुड़िया की सांसें संभलने लगी। उसका चेहरा फिर से लालिमा से भर गया। मम्मा, मेरी बच्ची, अल्लाह तेरा शुक्र है। हकीम साहब, आपने मेरी जान बचा ली। बेटी, हमेशा याद रखना, मेहनत से कमाया हुआ कभी जहर नहीं बनता। जहर तो हमेशा लालच और बुराई से आता। हरे भरे खेतों के बीच एक छोटे से मटर के खेत में रानो चिड़िया रहती थी। उसका अपना मटर का घर था, जो मटर की बेलों से बना था। रानो हर दिन बड़े प्यार से खेत देखती। ये मेरा प्यारा मटर का घर है। मैं इसमें मटर बोऊंगी और खूब सारी फलियां निकालूंगी। फिर मैं अपने दोस्तों को भी खिलाऊंगी। एक दिन सुबह सुबह रानो ने खेत में मेहनत शुरू की। उसने छोटे छोटे मटर के बीज मिट्टी में दबा दिए। बीज उगेंगे, मटर खिलेंगे, खुशियाँ आएंगी, सबको मिलेंगे। दिन बीतते गए, बीज जमीन में पड़े रहे, लेकिन आसमान से बारिश की एक बूंद भी नहीं गिरी। रानो चिंतित हो गई। खेत की मिट्टी सूखी पड़ी थी। रानो रोज देखती, पर कुछ नहीं उग रहा था। वह उदास होकर पेड़ की छांव में बैठ गई। काश कोई बादल आता और मेरे खेत में बरस जाता। आखिरकार रानो ने ठान लिया कि वह खुद ही बादलों से मदद मांगेगी। वह पंख फैलाकर आसमान की ओर उड़ चली। ऊंचे ऊंचे पेड़ों से ऊपर जा पहुंची। ऊपर नीले आसमान में उसने एक बड़े गोल मटोल सफेद बादल को देखा। उसका नाम था बबलू बादल। ओ बबलू भाई, जरा मेरी बात सुनो। अरे कौन बुला रहा है? ओह, तुम तो प्यारी सी रानो चिड़िया हो। क्या बात है? बबलू भाई, मैंने अपने खेत में मटर बोए हैं, पर बारिश ही नहीं हो रही। अगर ऐसे ही रहा तो मेरा मटर का घर सूना रह जाएगा। प्लीज मेरे खेत में पानी बरसा दो। मैं बहुत दूर तक घूमता हूँ, हर जगह पानी बरसाता हूँ, पर तुम्हारी मेहनत और प्यार देखकर लगता है मुझे तुम्हारी मदद करनी चाहिए। बबलू बादल मुस्कुराया और रानो के खेत में गया और झूम झूम कर बरसने लगा। रानो के खेत में बूंदें गिरने लगीं। सूखी जमीन भीग गई। वाह, अब मेरे मटर के बीज अंकुरित होंगे। धन्यवाद बबलू भाई। कुछ ही दिनों में खेत हरा भरा हो गया। बेलें चढ़ी, फूल खिले और हरे हरे मटर की फलियां लटक गईं। रानो का मटर का घर फिर से सुंदर और खुशहाल हो गया। हरी हरी फलियां, मीठे मीठे दाने, सबको बांटूंगी, मिलकर खाएंगे हम सारे। रानो ने अपने दोस्तों को बुलाया। गौरैया, तोता और कबूतर सब में मिलकर मटर की दावत उड़ाई। बबलू बादल आसमान से झांककर सबको देख मुस्कुराया। धन्यवाद बबलू भाई, आपने मेरा मटर का घर बचा लिया। मेहनत और सच्चे दिल से की गई दुआ कभी खाली नहीं जाती। लेकिन नदी के उस पार एक और जंगल था। वहाँ रहते थे कालू कौवा और बुल्ला चील। उस जंगल में कई महीनों से बारिश नहीं हुई थी। पेड़ सूख गए थे। अब तो खाने को थोड़ी सी हरी घास भी नहीं बची थी। कालू भाई, अब तो भूख से हालत खराब है। खाने को न एक दाना मिल रहा है, न कोई हरी पत्ती। मैं तो शाकाहारी हूँ, बिना दाने पत्ते के जीना मुश्किल है। हाँ बुल्ला, भूख लगती है तो दिमाग भी काम नहीं करता। अब तो हमें कुछ बड़ा करना ही पड़ेगा, वरना हाल और बुरा होगा। तभी उनका साथी भूरा कौवा उड़ता उड़ता वहाँ पहुँचा। दोस्तों, मैंने अभी नदी पार की। वहाँ खूब बारिश हुई है। और सुनो, एक चिड़िया ने खेत में मटर बोए थे। अब तो पूरा खेत हरे हरे मीठे मटर से लहलहा रहा है। अरे वाह, मीठे मटर, यही तो चाहिए मुझे।
चलो कालू भाई, अब देर किस बात की। तो ठान लिया, आज रात रानो चिड़िया के खेत में हमारी दावत होगी। तीनों दोस्त बैठकर योजना बनाने लगे। पर ध्यान रहे, रानो चिड़िया अकेली है लेकिन समझदार भी है। सीधे सीधे जाएंगे तो वो हमें रोक लेगी। चिंता मत करो, मैं ऐसा चालाक हूँ कि रानो को भनक तक नहीं लगेगी। पहले हम खेत का हाल देखेंगे, फिर रात को हमला करेंगे। ठीक है, मैं ऊपर से उड़कर चौकीदारी करूंगा। कोई और जानवर आया तो पहले से बता दूंगा। तीनों भूखे दोस्त नदी पार करके धीरे धीरे रानो के जंगल की ओर बढ़े। रास्ते में उनके मन में सिर्फ एक ही ख्याल था, हरे हरे मीठे मटर। बस थोड़ी दूर और, उसके बाद हमारा पेट भर जाएगा। वाह, सोचकर ही मुंह में पानी आ रहा है। इधर रानो चिड़िया खेत में मटर तोड़ रही थी। तभी हवा का झोंका आया और उसे लगा जैसे कोई बुरी नजर उसे देख रही हो। ये कैसी बेचैनी है? ऐसा क्यों लग रहा है जैसे कोई मेरे खेत की तरफ आ रहा है? ऊपर आसमान में भुल्ला चील उड़ रहा था और सब देख रहा था। उसने नीचे कालू कौवा और भूरे कौवे को इशारा किया। हाँ, यही है वो खेत। देखो कैसे हरे भरे मटर चमक रहे हैं। जल्दी आओ। हा, अब रानो की खुशी पर हमारी नजर है। रात का समय था, चारों तरफ सन्नाटा फैला हुआ था। खेत में मटर की बेलें चांदनी में चमक रही थी। तभी नदी पार से कालू कौवा, भुल्ला चील और भूरा कौवा धीरे धीरे खेत की तरफ आने लगे। सावधान रहो, रानो को पता नहीं चलना चाहिए। बस जल्दी से मीठे मटर तोड़ लो, फिर मजे से खाएंगे। रानो चिड़िया ने पहले ही खतरा भाप लिया था। वो अपने खेत की रखवाली कर रही थी। जैसे ही पंखों की सरसराहट सुनी, वो सतर्क हो गई। कौन है वहाँ? मेरे मटर के घर के पास कौन आया है? कालू, भुल्ला और भूरा डर गए, लेकिन जल्दी ही संभल गए। रानो, हमें भूख लगी है। तुम्हारे खेत में बहुत मटर हैं, हमें भी चाहिए। हाँ रानो, कई दिनों से हमने कुछ नहीं खाया। बस थोड़े से मटर दे दो। मेहनत मैंने की, बीज मैंने बोए, पानी के लिए आसमान तक गई, और अब तुम चोरी करने आए हो? ये सही नहीं है। भुल्ला चील ने सिर झुका लिया। उसे शर्मिंदगी महसूस हुई। सच कहूँ रानो, हम बहुत परेशान हैं, लेकिन चोरी करना सही नहीं था। भुल्ला, गलती मानना अच्छी बात है। देखो, खुशी बांटने से बढ़ती है। अगर तुम्हें सीधे आकर मांगा होता तो मैं खुद ही मटर बांट देती। रानो ने कुछ मटर की फलियां तोड़ी और कालू, भुल्ला और भूरे को दे दी। सबने मिलकर खेत के किनारे बैठकर मटर खाए। वाह, कितने मीठे और स्वादिष्ट मटर हैं। धन्यवाद रानो, आज हमारा पेट भी भर गया और दिल भी। तुम सचमुच बड़ी दिलवाली हो रानो। अगली बार हम चोरी नहीं करेंगे, मदद मांगेंगे। उस दिन से रानो और नदी पार के पंछियों के बीच दोस्ती हो गई। जब भी रानो के खेत में मटर उगते, वो सबके साथ बांटती, और जब दूसरे जंगल में फल लगते तो कालू और भुल्ला रानो को बुलाकर दावत कराते। इस तरह रानो चिड़िया का मटर का घर सिर्फ उसका नहीं रहा, बल्कि सब दोस्तों की दोस्ती और प्यार का घर बन गया।